माँ, तुम कहाँ हो माँ? मैं तुम्हें कहाँ ढूंढूं? कोई कहता है तुम पहाड़ों में रहती हो और कोई कहता है तुम मंदिर में रहती हो। अब तुम ही बताओ माँ, मैं तुम्हें कहाँ ढूंढूं? कैसे अपनी दिल की बात बताऊं माँ? मैं तुम्हें खत भी तो नहीं लिख सकती, क्योंकि मुझे तो तुम्हारा पता ही नहीं मालूम।